इंजीनियर ज्ञान प्रेजेंट्स द वर्ल्ड ऑफ अमेजिंग फैक्ट्स। फ्रेंड्स, हम सभी ने ट्रेन और रेलवे ट्रैक तो देखे ही होंगे, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि रेलवे ट्रैक पर गिट्टियां क्यों डाली जाती हैं? तो मैं आपको आज बताने वाली हूँ कि ऐसा क्यों होता है। वैसे तो गिट्टियां बिछाने का उद्देश्य यह होता है कि पटरियों के बीच में फ्रिक्शन यानी कि घर्षण ना हो, क्योंकि रेल काफी भारी भरकम होती है और जब वो चलती है तो इससे बहुत ज्यादा फ्रिक्शन होता है। उसको कम करने के लिए गिट्टियां बिछाई जाती हैं। भारत में शायद ही कोई ऐसा रेलवे ट्रैक हो जहां गिट्टियां ना डाली जाती हों, और इन विशेष प्रकार की गिट्टियों को ब्लास्ट कहा जाता है। आपने गौर किया होगा कि रेल के पटरियों के बीच में लकड़ी या फिर सीमेंट के पट्टे बिछाए जाते हैं। उन पट्टों को इसलिए बिछाया जाता है ताकि गिट्टियां समान स्तर पर बिछाई जा सके। जब पट्टे बिछ जाते हैं तो इनके बीच में गिट्टियां भर दी जाती हैं, और इसी वजह से रेल की पटरियां भी अडिग रहती हैं और उनमें घर्षण नहीं होता। ये गिट्टियां काफी नुकीले पत्थर की होती हैं। इनको बिछाने के बाद कितनी ही भारी भरकम रेल गुजरे, लेकिन पटरियां स्थिर रहती हैं और बरसात में भी नहीं बहती। गिट्टियों को बिछाने से ट्रेन से उत्पन्न होने वाली ध्वनि कम हो जाती है, और साथ ही रेल के ट्रैक के इर्द गिर्द पेड़ पौधे भी नहीं उगते। ये इतनी इंटेलिजेंसी के साथ इस काम को किया जाता है। इससे एक तीर और कितने सारे निशाने। गाइस, आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।